हेलो दोस्तों, एसजी मेडिसिन यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। अगर मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। हम लोग आज बात करेंगे ग्लिंटस बीएम सिरप के बारे में। यह सिरप किस किस बीमारी में इसका उपयोग होते हैं, इसके कितने डोज होते हैं, इसके कितने साइड इफेक्ट होते हैं, ये सारी बात इस वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे। ग्लिंटस बीएम सिरप का कंपोजिशन टर्बुटालाइन और ब्रोमाहेक्सिन होता है। इसका क्वांटिटी 10 ml में टर्बुटालाइन 2.5 mg और ब्रोमाहेक्सिन 8 mg मिला हुआ होता है। इसका उपयोग हम लोग खांसी के बीमारी में करते हैं। जब नाक और श्वसन नली में बलगम जम जाते हैं तो यह सिरप लेने के बाद बलगम को पतला करता है, जो आसानी से बाहर निकल जाते हैं। और खांसी के बाद और सर्दी के कारण आंख से आंसू जो निकलते हैं उसकी समस्या को भी बहुत जल्द ठीक करता है। जब गले में सरसराहट या खुजली होते हैं उसे भी ठीक करते हैं। सर्दी और जुकाम को भी ठीक करते हैं। दमा और अस्थमा को ठीक करता है और ब्रोंकाइटिस बीमारी को भी ठीक करता है। किसी भी प्रकार के खांसी में यह दवा बहुत ही कारगर साबित होता है। इसका डोज सुबह खाना खाने के बाद 10 ml और रात को खाना खाने के बाद 10 ml लिया जाता है। यह दवा को लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लेकर ही यह सिरप को सेवन करें, क्योंकि यह दवा लेने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट करने से यह फायदा होता है कि बीमारी आपका कैसा है, कैसे कंडीशन में है, उसके हिसाब से यह सिरप को चलाया जाता है। और इसके कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं, जैसे कि लूज मोशन होना, वोमिटिंग होना, शरीर में दाना निकलना, चक्कर आना और भी कई तरह के साइड इफेक्ट हो सकते हैं। ऐसे में आप अपने डॉक्टर से जरूर सलाह ही लेकर यह दवा का सेवन करें। और ग्लिंटस बीएम अपोलो फार्मेसी कंपनी बनाती है, जो आसानी से सभी मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध होते हैं। और मेरा वीडियो बनाने का मकसद होता है केवल जानकारी देना, ये नहीं कि आप यह दवा खरीद कर सेवन करें। यह दवा जब भी आप खरीदें तो अपने डॉक्टर के सलाह पर ही या देख रेख में ही यह दवा का सेवन करें। धन्यवाद।